चलो इस गैजेट की मदद से जेलर को डरा देती हूँ। इस स्नेक को देखकर तो वह भाग खड़ा होगा। अरे बचाओ, ये क्या आ गया? अरे वाह, मेरा प्यारा गैजेट काम कर गया। चलो अब अपने प्लान को एग्जीक्यूट करते हैं। अपनी खुफिया सुरंग से बाहर चली जाती हूँ। हाँ, हम तो आसानी से पहुँच गए और हमारे हाथ दोनों पैकेट भी आ गए। लेकिन जब मैं इसे अपने जेल में खाऊंगी तो जेलर मुझे आसानी से पकड़ लेगा। नहीं, ये प्लान बिल्कुल ठीक नहीं है। अरे आइडिया, इन दोनों की मदद से एक प्लान बनाती हूँ। इस चॉकलेट का पेस्ट बना देती हूँ और इसे यहाँ पर डालकर इसके ऊपर हम अपने पैकेट की चॉकलेट लगा देंगे। फिर इसको डिजाइन देने के लिए ये चॉकलेट लगा देंगे। तो चलो, हमारी प्लेट के ऊपर डिजाइनिंग केक बन गई है। अब मैं अपनी खुफिया सुरंग से वापस जेल में चली जाती हूँ। अरे उस सांप को तो आज छोड़ूंगा नहीं। अरे लेकिन ये पैकेट यहाँ पर कैसे पड़ी है? अबे और ये तो खाली है, ये किसने किया होगा? चलो, अपने जेल में आ गई, इसे प्लेट से बाहर कर देती हूँ। अरे वो कैदी, तुमने पैकेट की चोरी की है? नहीं, मेरे पास तो सिर्फ मेरा केक है। जाओ जाओ जेलर, वो तो तुमने गलती से मुझे पकड़ लिया था, वरना मेरे जैसा साथी चोर कोई नहीं।